तो भाई बहुत से कमेंट्स और मेरे को डीएम्स आते हैं कि कोई अच्छी बाइक लाओ सेकंड हैंड जिसका साउंड कुछ ऐसा हो। तो चलो मैं आपको मोटो ब्लॉगिंग सेटअप पे बताता हूँ क्या बाइक है और क्या स्पेसिफिकेशन है। ओके सो गाइस, ये है 2019 मॉडल GT 650 और पहले मैं आपको थोड़ा चला के दिखाता हूँ। ये गाड़ी से एक शायरी याद आ रही है। खुला है बहुत आसमां तो उड़ के देखें, खुला है बहुत आसमां तो उड़ के देखें, गाड़ी ऐसी रखो कि दो लोग उड़ के देखें। तो ऐसा कुछ इसका व्यू रहता है। मिरर्स डाले हुए हैं इन लोग ने। सुनो इसका एग्जॉस्ट। ठीक, गाड़ी आपको मिल जाएगी ऑटो वाइब्स में। इनकी आस्किंग प्राइस है 2,90,000 और शायद मेरा वीडियो आप बताओगे तो शायद आपको थोड़ा बहुत डिस्काउंट मिल जाए। देख लीजिए, गाड़ी जेन्युइन कंडीशन में है, बहुत प्यारी है भाई, बहुत प्यारी है।